एक और घर बना दिया हमने चूजे का रहने के लिए। ये देखो अभी ये इसके अंदर रहता है, इसके अंदर घूम भी रहा है ये, और इसके मजे कर रहा है ये, इसके अंदर रह रहा है। ये देखो जिसके अंदर आराम से बैठा हुआ है, देखो इसके अंदर सो भी रहा है, इसके अंदर सोता भी है ये, इसके साथ खेलेगा ये, देख रहा है कि कौन है, कि कौन आ गया है नया। इसके लिए हम टॉय लेके आते हैं खेलने के लिए। अब हम पप्पी लेके आए इसके खेलने के लिए, ताकि पप्पी इसके साथ खेले। पप्पी के साथ खेले, इसका मन नहीं लगता ना, ये अकेला है बेचारा, इसका मन नहीं लगता, इसलिए हम इसके लिए टॉय लेके आते रहते हैं खेलने के लिए। अब हम पप्पी लेके आए हैं, पप्पी के साथ खेल लेगा थोड़ी देर, मजे कर लेगा पप्पी के साथ। चलो खेलते हैं चलो चलो। तो ये इसको भी देख रहा है, इसको मंकी को भी देख रहा है ये। चलो इसके ऊपर बैठा देते हैं, इसके ऊपर बैठा देते हैं। हाँ चलो इसके ऊपर बैठा देते हैं इसको, और ये मजे कर लेगा। और देख रहा है ये क्या कर दिया, हमने इसको इसके ऊपर बैठा दिया, पप्पी के ऊपर। ये देखो हमने ये इसका घर बनाया है, इसका ऊपर वाला रूम बना दिया है। और ये देखो ये इसका घर बना दिया है हमने, देखो अब ये इसका ऊपर वाला रूम है, और ये इसका नीचे वाला रूम है। इसमें अभी ये रहेगा, ये इसका घर बना दिया है। अभी देखना, अभी इसको नीचे रख देता हूँ इस रूम में, और ये इस रूम में रहेगा। ये अभी थोड़ी देर पहले अपने रूम में सो भी गया था, इसको नींद आ गई थी। इसके अंदर देखो ये ऐसे बैठ जाता है, और ये सोता भी है, इसको नींद भी आ जाती है। इसको ये घर पसंद आया है। तो ये देखो तीसरी मंजिल पे, इसको तीसरी मंजिल का रूम भी बना दिया है इसका। हाँ सबसे ऊपर वाली मंजिल में, और देख रहा है ये, इसकी खिड़की में से देख रहा है पीछे की तरफ। चलो अब इसको नीचे इसमें अपने इसके इस रूम में बैठा देते हैं। यहाँ पे अभी सो भी गया था ये, यहाँ पे अभी सो भी गया था, यहाँ पे सो जाएगा, यहाँ पे सो जाएगा अभी। यहाँ पे ये सो गया था, अभी थोड़ी देर पहले सो गया था। ये देखो ये अपने घर को देख रहा है, ये अपने घर को देख रहा है। अब देखना थोड़ी देर में ये अपने घर के अंदर यहाँ पे सो जाएगा। अभी ये देख रहा है ये मेरा घर बनाया कैसा कैसा। देखो अब ये सोने की तैयारी कर रहा है। अब ये यहाँ पे थोड़ी देर पहले आराम से बैठ गया था, और अभी आंखें बंद कर ली थी इसने। देखो अभी ये देख रहा है यहाँ पे अपने घर को, अभी ये सोने की तैयारी कर रहा है, और अब इसको नींद आ रही है। इसका ये घर बहुत अच्छा लगता है इसको, ऐसा वाला घर। अब देखो अब ये देख रहा है इस घर को, अपने नए वाले घर को देख रहा है। और ये आगे से, ये दरवाजा आगे से है, और ये साथ में हमने ये पप्पी भी रखा हुआ है, खेलने का मन करेगा तो इसके पास आ जाएगा। ये देखो हमने इसको ऊपर वाली मंजिल पे रख दिया था, और ये आराम से बैठ गया है, पैरों को अंदर करके फोल्ड करके। और देखो ये सो गया है, देखो ये अभी सो गया है, और ये चूजा सो रहा है। देखो इसने आईज भी क्लोज कर ली। अब आवाज मत करो, इसको नींद आ रही है। देखो अभी सो रहा है, देखो अब सो गया है। आज की वीडियो को यहीं पे क्लोज करते हैं, और दोस्तों वीडियो को लाइक कर दिया करो, चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करो। हम आपको इसी चूजे की और क्यूट वीडियो बना के ऐसे दिखाते रहेंगे, और भूल मत जाना चैनल को सब्सक्राइब